साथियों, ये है हमारा गमलों में स्वास्थ्य सीरीज का डे 10। तो हमने जैसा कि एक सीरीज चालू की है जो कि गमलों में स्वास्थ्य, डेली एक 28 दिन तक डेली एक औषधि पौधे के बारे में हम आपको जानकारी देंगे, उससे कौन कौन से रोगों का निवारण होता है। तो चलिए शुरू करते हैं गमलों में स्वास्थ्य डे 10। कल हमने अमृता या गिलोय के बारे में जाना था। आज हम जानेंगे कंटकारी के बारे में। इसका इंग्लिश नेम है येलो बेरीड नाइट शेड, हिंदी में कटेरी, गुजराती में भोई रिंगणी, बंगाली में कंटकारी, मराठी में भोई रिंगणी, कन्नड़ में नीलगुल, तेलुगु में चल्लन मुलग, पंजाबी में डियाड़ी। इसका प्राप्ति स्थान है भारत के प्रांतों में एवं सभी प्रकार की मिट्टी में यह पौधा पाया जाता है, जबकि रेतीली जमीन में अधिक मात्रा में उगती दिखी गई है। इसकी पहचान है यह कांटेदार बहुवर्षायु जमीन पर प्रसरने वाला छुप है। इसकी शाखाएं टेढ़ी मेढ़ी एवं अधिक संख्या में होती है। इसके सभी अंगों पर पीले रंग के सीधे लंबे एवं छोटे कांटे होते हैं। इसके पत्ते पक्षवत खंडित, गहरे कटे हुए पत्र खंड दत्तुरित एवं पुनः खंडित होते हैं। पत्रों पर ताराकार रोम होने के कारण इनकी सतह कुछ खुरदरी लगती है। जिसके फूल गहरे नीले रंग के चक्राकार नीले रंग के दल पुष्पों के मध्य से पीले रंग के उनके सर निकले होते हैं जो आकर्षक लगते हैं। इसके फल गोल, पीले एवं चिकने होते हैं। कभी कभी हरी धारियों वाले सफेद फल भी होते हैं। चिकित्सा में प्रयोजन, इसके ताजे मूल का प्रयोग करना चाहिए। इसके अतिरिक्त बीज तथा पत्तों का प्रयोग भी किया जाता है। यह वनौषधि ज्वर, मूत्रल, कफ निसारक तथा वेदना स्थापक है। प्रयोग, पहला प्रयोग है मूल का क्वाथ। इसकी जड़ तथा गिलोय का क्वाथ तथा ज्वर में देने से लाभ होता है, क्योंकि इससे शरीर की पीड़ा कम होती है। कुछ पसीना आकर ज्वर कम होता है। दूसरा है मूल का क्वाथ। मधु के साथ सेवन से श्वास नलिका शोध, स्वर शोध एवं गला तथा श्वास नलिका की शुद्धता कम होकर कफ ढीला होता है। इसी कारण उपरोक्त रोगों में लाभ होता है। तीसरा है खांसी में पत्र रस तथा या मूल क्वाथ में छोटी पीपल तथा मधु एवं सेंधव मिलाकर देने से लाभ होता है। चौथा है तमक, श्वास तथा उद्वेष्टन युक्त खांस में इसके मूल का क्वाथ और उसमें सेंधव तथा हींग मिलाकर देने से लाभ होता है। पांचवा है वमन में इसके मूल का स्वरस मधु में मिलाकर देने से वमन बंद होता है। छठा है अश्मरी, मूत्र कृच्छ तथा जलोदर में इसके मूल का चूर्ण व्रहति के चूर्ण के साथ मिलाकर दही के साथ 7 दिन तक पीने से अश्मरी में लाभ होता है। सातवां है कृमिजन्य दंतशूल में इसके बीज का धूम्रपान करने से दंतशूल में तुरंत लाभ होता है। आठवां है आमवात में इसके पत्रों के स्वरस में काली मिर्च मिलाकर सेवन करने से तथा पत्तों का लेप करने से लाभ होता है।
नुआ है गले की सूजन में, फलों का स्वाद देने से लाभ होता है। तो ये था अपना कंटकारी। आज 10वां दिन था औषधि पौधे के बारे में जानने का। तो ये हमारा कंटकारी औषधि पौधा है, जिसकी पूरे 9 बीमारियों में लाभ होता है। कल हम जानेंगे कासमर्ग या कसुंदी के बारे में। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा एवं कमेंट कीजिएगा। तो साथियों, मिलते हैं अगले वीडियो में कासमर्ग कसुंदी के बारे में जानेंगे। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और हमें हमारा सपोर्ट कीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम, राधे राधे, ओके, बाय बाय।